देखिए सर जी, आपका ये 250 पाउंड वाला एयर कंप्रेसर, ठीक है, हैवी ड्यूटी मशीन के साथ रेडी करा दिया हो, ठीक है, गोदरेज मोटर के साथ। देख लो, गोदरेज का मोटर आएगा 1 HP का, और डबल पिस्टन का हैवी ड्यूटी मशीन आएगा। कॉपर पाइप लगा हुआ है, डबल फिल्टर लगाया हुआ है, सिंगल बेल्ट में मशीन आएगा, और गोदरेज का 1 HP का मोटर आएगा, ठीक है। मीटर लगाया हुआ है, ऑटोमेटिक स्विच लगाया हुआ है, उधर सेफ्टी वॉल भी लगाया हुआ है। और कॉक कनेक्शन का सामान देख लो सब रख दिया हुआ है। डबल कॉक मांगा था टी, और डबल कॉक वगैरह सब कुछ रख दिया हुआ है। कनेक्टर वगैरह सब कुछ रख दिया हुआ है। ये स्प्रिंग पाइप मांगा था, वो भी रख दिया हुआ है QRC के साथ। और स्टेपलर गन मांगा था, वो भी रख दिया हुआ टेक्नो का। और ये हवा भरने के लिए गाड़ी के अंदर 10 मीटर का पीले वाला पाइप लिया हुआ है, ठीक है। कंप्लीट एसेसरीज जो मांगा था वो रख दिया हुआ है। कंप्रेसर में आप आपका 250 पाउंड का एयर कंप्रेसर डबल पिस्टन में हैवी ड्यूटी के अंदर, और गोदरेज मोटर के साथ कंप्लीट रेडी करा दिया हो, ठीक है। K1 पावर टूल्स, अहमदाबाद, गुजरात।